पठान ने अपने मोहल्ले में रहने वाले एक आदमी को खूब पीटा। बात पंचायत तक पहुंच गई। पंचायत में पठान से पूछा गया कि तुमने इस आदमी को क्यों मारा। पठान बोला, ये आदमी पूरे मोहल्ले में कहता रहता है कि अच्छे काम करो तुम्हें जन्नत मिलेगी। सरपंच बोला, ठीक ही तो कहता है ये, इसमें बुरा क्या है। अब पिटने की बारी सरपंच की थी। मुखिया बोला, अब सरपंच को क्यों मारा। पठान बोला, इसे देखने से पहले जो लड़कियों से ज्यादा अपनी माँ को प्यार करता है वह लाइक करके सब्सक्राइब करें। पठान बोला, ओए, जन्नत हमारी बेगम का नाम है।